इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आर की साउंड कब नहीं आती है। देखिए, आर की साउंड दो कंडीशंस में नहीं आती है। पहला, जब आर वर्ड के लास्ट में होता है और आर के पहले कोई वॉवेल आ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में आर की कोई साउंड नहीं होती है। इसके जगह पर आ का साउंड आता है, जैसे ग्रामर, नॉट ग्रामर। इस वर्ड को ग्रामर बोलना गलत है, क्योंकि इस वर्ड में लास्ट में लेटर आर आया है और लेटर आर के पहले वॉवेल ए है। तो ऐसी कंडीशन में आर की साउंड नहीं आती है, आर की साउंड आ में चेंज हो जाती है। तो इसे हम ग्रामर बोलेंगे, ना कि ग्रामर। देखिए, दूसरे वर्ड में आर लेटर वर्ड के बीच में है। यहाँ पर आर के पहले वॉवेल यू आया है। तो ऐसी कंडीशन में जब आर किसी वर्ड के बीच में आता है और उसके पहले कोई वॉवेल लेटर होता है, तो आर की साउंड नहीं आती है, आर साइलेंट हो जाता है। इसे हम थर्सडे कहेंगे। इसे हम थर्सडे कहेंगे। थर्सडे कहना गलत है। इसी तरह से तीसरे वर्ड में आर लेटर के पहले वॉवेल यू आया है, और अगर वर्ड के बीच में लेटर आर आता है तो आर के पहले आने वाले वॉवेल का कोई साउंड नहीं होता है। आर के पहले आने वाले वॉवेल की वजह से आर का कोई साउंड नहीं होता है। इसे हम सैटरडे कहेंगे। सैटरडे कहना गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन सैटरडे है, ना कि सैटरडे। देखिए, इस वर्ड में आर वर्ड के बीच में आया है और आर के पहले लेटर ई आया है, जो कि वॉवेल है। आर के पहले जब भी कोई वॉवेल आता है तो आर की साउंड नहीं आती है। इसे हम वर्ब कहेंगे। इसे वर्ब बोलना गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन वर्ब है, ना कि वर्ब। एडवर्ब, नॉट एडवर्ब। मार्च, नॉट मार्च। परफेक्ट, नॉट परफेक्ट। देखिए, वही रूल है। आर के पहले आने वाला लेटर ई वॉवेल है, और वॉवेल होने पर आर की कोई साउंड नहीं आती है, इसलिए इसे परफेक्ट कहना गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन परफेक्ट है। थर्मोमीटर, थर्मोमीटर इसका सही प्रोनाउंसिएशन है। इसे थर्मामीटर बोलना गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन थर्मोमीटर है। अलार्म, नॉट अलार्म। परमानेंट, नॉट परमानेंट। आर्टिकल, नॉट आर्टिकल। ओवर, नॉट ओवर। देखिए, इस वर्ड में आर लेटर वर्ड के लास्ट में आया है और आर के पहले आने वाला लेटर ई वॉवेल है। तो ऐसी कंडीशन में आर की कोई साउंड नहीं आती है, बल्कि आर का साउंड आ में चेंज हो जाता है। इसलिए इसे हम ओवर कहेंगे, ना कि ओवर। फार्मर, ना कि फार्मर। फार्मर कहना गलत है, क्योंकि आर के पहले आने वाला लेटर ए वॉवेल है और यहाँ पर आर की कोई साउंड नहीं आएगी। आर यहाँ पर साइलेंट हो जाएगा। इसलिए इसका सही प्रोनाउंसिएशन फार्मर है, ना कि फार्मर। परफॉर्मेंस, नॉट परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस कहना गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन परफॉर्मेंस है। परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस। मार्क, नॉट मार्क। टर्न, नॉट टर्न। चार्म, इसका सही प्रोनाउंसिएशन चार्म है। चार्म कहना गलत है। रूल वही है कि आर के पहले आने वाला लेटर ए वॉवेल है, इसलिए आर की इसमें कोई साउंड नहीं होगी। इसे हम चार्म कहेंगे, ना कि चार्म। हार्म, नॉट हार्म। अर्न, नॉट अर्न।
पार्ट नॉट पार्ट, पार्ट ऑफ स्पीच नॉट पार्ट ऑफ स्पीच। बहुत सारे लोग इसे पार्ट ऑफ स्पीच बोलते हैं जो कि गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन पार्ट ऑफ स्पीच है। देखिए, आर अगर किसी भी वर्ड की स्टार्टिंग में है या बीच में भी है, पर आर के पहले आने वाला लेटर कोई कॉन्सोनेंट है, तो ऐसी कंडीशन में आर की साउंड आती है। जैसे रिस्पेक्ट, राउंड, फ्रॉम, ट्रस्ट, इन सभी वर्ड में आर के पहले आने वाला लेटर या तो कॉन्सोनेंट है और या फिर आर खुद अब पहला लेटर है, तो ऐसी कंडीशन में आर की साउंड आती है। देखिए, लास्ट क्लास में हमने डी के बारे में पढ़ा था कि लेटर डी कब साइलेंट होता है, तो उसी में कुछ ऐसे वर्ड्स को मैंने यहाँ पर दोबारा से रख दिए हैं जिससे कि पिछली क्लास का रिवीजन हो जाए। देखिए, इसे एडजेक्टिव कहना गलत है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन एडजेक्टिव है। डी की साउंड कुछ वर्ड्स में नहीं आती। इसी तरह से दूसरा वर्ड एडजस्ट नॉट एडजस्ट, एजर्न नॉट एडजर्न, वेंसडे, वेंसडे इसका सही प्रोनाउंसिएशन है, वेडनेसडे कहना गलत है। ग्रांडसन, ग्रांडसन इसका सही प्रोनाउंसिएशन है, ग्रांडसन कहना गलत है क्योंकि कुछ वर्ड्स में डी की साउंड नहीं आती है। एक्नॉलेज, एक्नॉलेज में डी की साउंड नहीं आती है। जज, नॉलेज, इन सभी वर्ड्स में डी की साउंड नहीं आती है। यहाँ पर मैंने कुछ ही वर्ड्स ऐसे रखे हैं जिसमें डी की साउंड नहीं आती है। ऐसे सैकड़ों वर्ड्स हैं जिसमें डी की साउंड नहीं आती है और ऐसे सैकड़ों वर्ड्स हैं जिसमें आर की साउंड नहीं आती है। मैंने केवल एक रूल बताया है कि अगर